तो हम क्या करेंगे, हम एक ही नोटबुक नहीं बनाएंगे, हम लोग 3 नोटबुक बनाएंगे। एक नोटबुक ऐसी होगी जिसमें आप लोग रैंडमली क्वेश्चंस प्रैक्टिस करते जाते हैं, जिसमें आप अपनी स्पीड टेस्ट करते हैं, ठीक है, क्योंकि वो नोटबुक ऐसी होने वाली है ना जो आप दोबारा से उठा के नहीं देखने वाले। सेकेंड नोटबुक में आप अपने कॉन्सेप्ट्स लिखते जाएंगे, ठीक है। तो जो कॉन्सेप्ट्स लिखेंगे आप, तो उसमें क्या करेंगे, कॉन्सेप्ट्स ही होने चाहिए उसमें, ताकि हमारे पास लास्ट में वो बुक हो जिसमें हम फटाफट से फॉर्मूला लिखते जाएं। एंड थर्ड नोटबुक जिसमें आप टाइप ऑफ क्वेश्चंस लिखेंगे, ठीक है। जैसे आपने सपोज टाइम इन वर्क उठाया हुआ है, टाइम इन वर्क में किस किस टाइप के क्वेश्चन आ सकते हैं, और इस पर कम से कम 2-2, 3-3, 4-4 एग्जाम्पल जो आपको रेपिटेटिवली क्वेश्चंस दिख रहे हों इन योर पेपर्स, उनको करिए। दिस वे आपका प्रिपरेशन भी अच्छी रहेगी और आपके पास 3 अलग अलग नोटबुक्स होंगी, तो आपको पता है कि एक को नहीं छूना है,